हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं बाजना मठ मंदिर घूमने के लिए। तो आज मैं आपको घुमाने जा रहा हूँ बाजना मठ मंदिर जबलपुर में। बहुत ही प्रसिद्ध स्थान है, बहुत ही अच्छा है, तो आप ज़रूर इसके साथ एंजॉय करें। हेलो गाइस, अब हम आ गए हैं मंदिर। मंदिर की सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, सीढ़ियाँ हैं। सामग्री जाते जा रहे हैं, मंदिर ऊपर है। तो ये भैरव मंदिर। यहाँ चारों तरफ भीड़ भीड़ है, भीड़ भीड़ है। आई बाबा जी महंत हैं। ये भंडारे की प्रक्रिया चल रही है। ले ले हम जा रहे हैं वापस मंदिर दर्शन करने। ले ले दियो।